भारतीय महासागर दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा महासागर है। 2. ये एशिया, अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया से घिरा हुआ है। 3. इसकी औसत गहराई लगभग 3,741 मीटर है। 4. इसका क्षेत्रफल लगभग 7.5 करोड़ वर्ग किलोमीटर है। 5. इसमें अरब सागर, बंगाल की खाड़ी और अंडमान सागर शामिल है। 6. इसमें प्रमुख बंदरगाह मुंबई, कोच्चि और कोलंबो है। 7. यह व्यापार मार्गों के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। 8. यह मानसून प्रणाली को प्रभावित करता है। 9. इसमें बहुत सारी जैव विविधता पाई जाती है। 10. इसमें समुद्री डाकुओं की घटनाएं भी होती रही है।